रात में आपके खर्राटों से पूरा घर परेशान है। ये सिर्फ मजाक नहीं है, ये एक वार्निंग साइन हो सकता है। बार बार खर्राटे आने का मतलब है स्लीप की क्वालिटी का खराब होना, एयरवे का ब्लॉकेज होना और थ्रॉट की गले की मसल्स का कमजोर होना। और अगर अभी ध्यान नहीं दिया तो आगे चलकर रेस्पिरेटरी ट्रबल्स हो सकते हैं। सांस से रिलेटेड बहुत सारी बीमारियां हो सकती है। होम्योपैथी में इसका सेफ और नेचुरल ट्रीटमेंट पॉसिबल है। Visit Rajshri Homeopathy Clinic, Bikaner and consult with Dr. Ayushi. Thank you and keep watching.